दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी चमत्कारी पौधे के उस महत्वपूर्ण भाग के बारे में बताएंगे जिसके बारे में आपने शायद कहीं पढ़ा या सुना होगा। दोस्तों, उस पौधे का नाम है बबूल, जिसका प्रत्येक अंग दवा है। इस पौधे का एक महत्वपूर्ण भाग है जिसे गोंद कहते हैं, जिसके फ़ायदे आज हम आपको रेमेडी अपडेट्स के माध्यम से बताने जा रहे हैं। बबूल की गोंद का प्रयोग करने से छाती मुलायम होती है, यह अमाशय को शक्तिशाली बनाता है तथा आंतों को भी मजबूत बनाता है। यह सीने के दर्द को समाप्त करता है तथा गले की आवाज़ को साफ करता है। इसका प्रयोग फेफड़ों के लिए अत्यंत लाभकारी है। इसके छोटे छोटे टुकड़े घी, खोआ और चीनी के साथ भूनकर खाने से शरीर शक्तिशाली हो जाता है। बबूल का गोंद गर्मी के मौसम में एकत्रित किया जाता है और इसके तने में कहीं पर भी काट देने पर जो सफ़ेद रंग का पदार्थ निकलता है उसे ही गोंद कहा जाता है। यह बाज़ार में किसी भी दुकान पर सहजता से मिल जाता है। ज़्यादातर सामान्यतः दोस्तों गोंद का सेवन 5 से 10 ग्राम तक ही किया जा सकता है। तो आइए जानते हैं इसके फ़ायदों के बारे में। अगर किसी की कमर दर्द कर रही हो तो बबूल की छाल, उसकी फली और गोंद बराबर मिलाकर पीस लें और 1 चम्मच की मात्रा में 3 बार सेवन करने से कमर दर्द में आराम मिलता है। पानी में बबूल का गोंद घिसकर सिर पर लगाने से सिर का दर्द दूर हो जाता है। अगर कोई मधुमेह यानी डायबिटीज़ से पीड़ित है तो 3 ग्राम बबूल के गोंद का चूर्ण पानी के साथ या गाय के दूध के साथ दिन में 3 बार रोजाना सेवन करने से मधुमेह रोग में लाभ पहुंचता है। बबूल का गोंद मुंह में रखकर चूसने से खांसी ठीक हो जाती है। और अगर कहीं कोई जल गया हो तो इस गोंद को पानी में घोलकर शरीर के जले हुए भाग पर लगाने से जलन दूर हो जाती है। दोस्तों, बबूल की गोंद को 3 ग्राम से लेकर 6 ग्राम की मात्रा में दिन में सुबह और शाम को इसको पीने से 1 दिन में ही अतिसार में लाभ होता है। बबूल की गोंद पानी में घोलकर पीने से अमाशय और आंतों के घाव तथा पीड़ा मिट जाती है। और इस गोंद को घी के साथ तलकर उसमें दुगनी चीनी मिला देते हैं और इसे रोजाना 20 ग्राम की मात्रा में लेने से शक्ति में वृद्धि होती है और आपके ये बलवर्धक है। दोस्तों, अगर आप बवासीर से पीड़ित हैं तो बबूल का गोंद, कहरवा समई और गेरू ये 10-10 ग्राम लेकर पीसकर चूर्ण बना लें। इसके 1 से 2 ग्राम चूर्ण को गाय के दूध की छाछ यानी मट्ठा में मिलाकर 2 से 3 सप्ताह तक पिएं। यह बादी बवासीर और खूनी बवासीर दोनों में लाभकारी है। तो दोस्तों, ये थी बबूल की गोंद के फ़ायदे। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर जरूर कीजिएगा ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सके। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्थ्यवर्धक जानकारियाँ लेकर आते रहेंगे, तो जुड़े रहे रेमेडी अपडेट्स के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।